जी अस्सलाम वालेकुम। सब भाई कैसे हैं? ठीक ठाक हैं। ये हमने ग्लव्स का जो है लेदर, फ्रंट लेदर जो है वो रिपेयर करके दिया है। ये सब ग्लव्स का हमने काम किया। ये सब के लेदर ख़राब थे तो इनको नया लेदर लगा के दिया। तो जिस भाई ने भी अपना ग्लव्स का काम करवाना है वो हमसे रब्ता कर सकता है। नंबर नोट कर लें 03437486 313। शुक्रिया।